उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में बारिश के चलते थोली गंगा पावर प्रोजेक्ट की टनल पर लैंडस्लाइड हो गया। 19 कर्मचारी अंदर फंस गए। इनमें से 8 को बाहर निकाल लिया गया है। 11 को निकालने का काम चल रहा है। पिथौरागढ़ डीएम विनोद गिरी गोस्वामी का कहना है स्थिति फिलहाल सामान्य है, जल्दी ही 11 लोग भी निकाल लिए जाएंगे। बता दें कि भारी बारिश और भूस्खलन से एनएचपीसी की एक टनल को क्षति पहुंचने की सूचना मिली। टनल का ऊपरी हिस्सा क्षतिग्रस्त हो गया है। वेस्ट मटेरियल नदी में फेंकने वाली टनल में मलबा भरने की भी आशंका है। हालांकि प्रशासनिक रूप से अभी इस संबंध में कोई पुष्टि नहीं की गई। जनपद पिथौरागढ़ के धारचूला क्षेत्र में एनएचपीसी के पावर हाउस जो कि एलागाड़ में है, उस पावर हाउस के मुहाने पर बड़े एक लैंडस्लाइड की घटना हुई थी, जिसमें जो पावर हाउस है उसको जाने वाली सुरंग है उसका मुहाना बंद हो गया था। इस घटना में के समय पर वहाँ पर 19 जो कर्मचारी और अधिकारी हैं एनएचपीसी के पावर हाउस में वो कार्य कर रहे थे। तत्काल कार्रवाई करते हुए प्रशासन के द्वारा मलबा हटाने की कार्रवाई को करा गया है। वर्तमान में मलबा हटा दिया गया है और जो इमरजेंसी शाफ्ट वाला एरिया है वहाँ से भी मलबा हटा दिया गया है। वर्तमान में 19 में से 8 जो लोग हैं उनको इवैक्यूएट कर लिया गया है और 11 को भी इवैक्यूएट करने की कार्रवाई चल रही है। वर्तमान में स्थिति सामान्य है।